शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवन्नं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगीर्भिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णुभवभयहरं वंदे सर्वलोकैकनाथं श्रीमद्भागवत महापुराण दशमस्कंध गोपलीलांतर्गत षष्ठ अध्याय नंदोत्सव व्यास कुमार मुख सुनी अमृत भागवत वाणी आनंदे पुलकित होई मुनि चरणे शिर दे उठी जोड़ी नबेनी कर राजन बोलई उतर राजा परीक्षित उवाच भोमुनि होइली पवित्र सुनी चरित भागवत कृष्ण को वसुदेव नहीं अइला नंद घरे थोई तही कि कले बनमाली शुणी कृष्ण बाड़केली कही पवित्र मते कर से बई चरणी तुम्हर शुणी सानंद मुनिवर बोलती शुण दंडधर श्री सुक उवाच निद्रा जगत मोहिला वसुदेव जे थोई गला चेती चाहिला नंदराणी चियाई उठी सुलक्षणी देखिला होई तनए नंद को कहिले थोकाए शुणी मिलिला बेगे नंद पुत्र को देखिण आनंद जेते जशोदा परिवारी राई आणती नर नारी ब्राह्मणी मिलिले गहल सुभिला पुत्र जन्मगोल नंद देखिण द्विजगण तक्षणे पूजिला चरण बेगे होइला सुचिवंत कांचन आणिला बहुत ब्राह्मणे कले वेद ध्वनि मंगल शुभ लग्न घेनी कराई जात कर्म विधि देवता पितृंको आराधि विप्रंको अनेक पूजिला बेनिनी उत धेनु देला मंडीण वस्त्र अलंकार चंदन कुसुम जामर तिल पर्वत मान करी देला कांचन वस्त्र भरी बिक्रे पढ़िले वेदचारी रंगे नाचंती गोप नारी सुत माघद बंदी मिली गावंती मंगल उचारी बाजई वीर तुरी भेरी आनंदे मंगल मोहूरी नंदर घरे पुत्र जात चहल शुभेय प्रमित गोपन घरे जेते लोके चियाई धाई छंती थोके सुखरे पाहिला रजनी बाहर होइले कामिनी अगणा खर के पहरा चंदन गोली दियंती छेरा पीढ़ारे सुवर्ण कलसे तोरणा लंबाती हरसे गोरु को मंडिले गोपाले वस्त्रभूषण फूलमाले वृषभ सुरभि बाछुरी हलदी तेल तांकु बोली गौड़े सुचिवंत होई आनंदे अलंकार लाई हार कंकण कर्ण फूल नुपुर बाजेणी अमूल्य एमंत होई अलंकार हस्ते घेनिले उपहार एक आरक आगे होई मिलिले नंद घरे जाई गोपीए नित्य कर्म सारी देहरे अलंकार भरी पिंधिले नाना वस्त्र मान आनंदे मन छन छन हस्तरे घेनी अर्घ्यस्थली रंगे चलिले गोपबाली एक आरक जानती जेणी चरणे नुपुर बाजेणी केहिले उल्टी न चाहती गगने जेन्हे ग्रहपंती चलती श्रवणे कुंडल नितंब कुच हेममाल आकाशे देवे छंती चाहे गोपी चलती गीत गाई जानते विराजे महिस्थली क्षण क्षण के हुलहुली कबरी फिटी फूलमाल जानते पड़ई मोहितल आनंद के पारिब लेखी हरिंगी जाऊंती देखी नंदर मंदिरे मिलिले मंगल घोषनाद कले एंतुड़ी साले जाई मिली हास्य के करती ढमाली जशोदा कोले कृष्ण देखी निर्मल कले चर्म आखि अक्षत कृष्ण शिरे दियंती आनंदे कल्याण करती बोलती जशोदा को चाहे धन्य जीवन तोर आई आंब आयुष घेनी करी तो पुत्र रखु नर हरि ए आम गोकूल रखिब एहाकु रखु सदा शिव हलदी तेल घेनी थोके लेपंती एक कुआर के खेमटा बाद्य करताली
नाचन्ति आनंदे गुआली विजय परम मंगल आनंद मानंकर मूल गोपाल एक गुआरेक सिंचन्ति दूध दधि थोके लवणी घेनी मरा मरी नाचन्ति एकुआरे धरी आनंद होई नंद राय भंडार भेला धोकाए अनेक गोरु वस्त्रदान तोषिला जणे जणे मन रोहिणी निकटे मिलिला अनेक धन रत्न देला गोपींकु करीण हरस भोजन देला षडरस श्रीकृष्ण जन्म मने गुणी गोपे विजय कमलिनी एकहु गोपर संपद जहि विजय आदि कंद सुण हे कुरु नृपमणि जन्म उत्सव अंते पुणी कंसर आड़तीया थिला नंदकु क्षणे न छाड़िला दईबे आकट अपार नेबसे बरस ककर गोपाल मानंकु बसाई नंद बोलई शोक बही कंस आकट मते करी मुआजी जीवी मधुपुरी पुत्रर चिंता तुम्हें कर कही चलिला गोपवीर कंसर छामुरी मिलिला सुनिया धन गणी देला आनंद होई दंडधारी धन बसन देला साड़ी मेलानी मागिणा तत्क्षण किणिला नाना द्रव्य मान गोपन बरे जेते लोड़ा ताल जम्बिल आंब सड़ा मनरे सानंद किणिला एमंते रजनी होइला सकटे भरी मन तोसे एमंते दिन अवशेषे सारिला रंधन भोजन नीरते पुत्र तही मन नंदर आगमन शुणी वसुदेव जे मने गुणी स्वभावे नंद मित्र मोर ता घरे अछि मो कुमर तार कुशले मोर इष्ट नपुण जाणे कंस दुष्ट एमंत मने विचारिला नंदर निकटे मिलिला मित्रर आगमन देखि उठिला आसन उपेक्षी आनंद होई कला कोळ बसिले जाई एक मेल पूर्वर कथा मान कही एक आर एक भाव बही बोलई वसुदेव हसी नंद कुशल परशंसी वृद्ध वयसे तोर सुत शुणी होइली कृतकृत्य मनुष्य जन्मर एसार बोलती संसार व्यवहार दारात नय बंधुगण धन सम्पद ए कारण एते नथिले दुख पाई उभय लोके सुख नाही ए पुणि नुहई ना सत्य दर्पणे प्रतिमा जे मंत चित्र प्रतिमा प्राय ठूल झेसने समुद्र कलोल भाले अछंति ना गोकुल तृण विरुद्ध कंदमूल गोपाले अछंति ना भले रोहिणी नंदन रतुले मोहर रोहिणी र सुत तुम्भे ता हार तात मात पिता विच्छेदे अरक्षित तुम्भर पालिबा उचित मुकि करिबि उपकार एते अंतरे गृह मोर जीवन्ते एकु आरे सखा मरणे पर लोके देखा एमंते मित्रर स्वभाव आनंदे कहे वसुदेव नंद जे वसुदेवे चाहि बोलई शोक भर होई भूमित्र बड़ई विकल नयनु बहे अश्रुजल देवकी कला केते पाप अल्प दिने ते ताप प्रसवे बरसे बरस छपुत्र कला कंसनाश एबे दुहिताए होइला कंसर हस्तु शून्य गला एकथा कर्मर आयत जगत कर्मी आतजात एहा जानन्ति ज्ञानी लोक तेणु न लागे दुख सुख बोलई वसुदेव सुके जहा अर्जिली पूर्व लोके से कला कर्मटि मोहर भूमित्र बेगे जाओ घर कंस आदेश घेनि सिरे जगते बुलंती असुरे मारिबे जेते बाळ पुओ भूमित्र दंड हे नरह कही चलिला वसुदेव नंदर मन उद्वेग शुण्यमतिर वचन नंदर मन छन छन सकटे नाना द्रव्य भरी चिंतई प्रभु नरहरि बाजई शंख भेरी तुर नगरु होइला बाहार कृष्ण आदेश सिरे घेनि कहिले सुख महामुनि पंडिते शुण हरि लीला ए भव सागर कुभेला
एना बे बस भ्रांति छाड़ी न मोर मोह जले पुरी संपद स्वप्न प्राय दृश्य तेणे न कर जे विश्वास निरते चिंतन रि न मोर शून्य कली करी गोविंद नाम ज्ञान रस कह जगन्नाथ दास। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यं संहितायं दशमस्कन्धे नन्दोत्सव नाम षष्ठोऽध्यायः। ओं क्लीं कृष्णाय गोविंदाय गोपीजह्नवल्लभाय बाळमुकुन्दाय बाळगोपालाय नमो नमः। ओं दारुब्रह्म श्रीजगन्नाथाय नमो नमः।